ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਗਿਆਨ ਚੈਨਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਦੋਸਤਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਗੁਰਗਿਆਨ ਟੀਵੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਜੀਤ ਕੌਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਨਵੀਂ ਸੀਰੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਅਹਿਮ ਵਿਸ਼ਿਆਂ ਬਾਰੇ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਕੇਵਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਹਰੇਕ ਹਫ਼ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ। ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪਹਿਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਏ ਕਿ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਸੰਭਾਲ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਨੂੰ ਗਿਆਨੀ ਕੇਵਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹਨ। ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜਾਗਦੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਉੱਚੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਖਾਲਸਾ ਜੀਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਅੱਜ ਵਰਤਮਾਨ ਸਮੇਂ 21ਵੀਂ ਸਦੀ ਦਾ ਦੂਜਾ ਦਹਾਕਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਦਹਾਕਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦਾ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 1920 ਸਾਕਾ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵਰ੍ਹਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅੱਜ 2020 ਹੈ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਇੱਕ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦੇ ਲਈ ਜੋ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਅਕਤੀਵਾਦ, ਸ਼ਖਸੀ ਮਹੰਤਸ਼ਾਹੀ ਅਤੇ ਮਗਲੇ ਪਾਸੇ ਵਕਤ ਦੀ ਹਕੂਮਤ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਜੋ ਪਿੱਠੂ ਪ੍ਰਬੰਧ ਸੀ, ਉੱਥੋਂ ਮੁਕਤੀ ਪਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਕਲਪ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਵਰਤਮਾਨ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਟੁਕਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਪਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ 2020 ਦਾ ਵਰ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਤਬਦੀਲੀ ਦਾ, ਸਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਏ ਉਸ ਮਹਾਨ ਸਾਕੇ 'ਚੋਂ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਨਵੇਂ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸੋਚਣ ਦਾ ਅਤੇ ਕੁਝ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਵਰ੍ਹਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਵਿਚਾਰ ਅਧੀਨ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ, ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੱਖ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਖ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਖ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਚੇਤਨਾ ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਾਮਬੰਦ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਰਲਵੇਂ ਮਿਲਵੇਂ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਸਵਾਲ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉੱਤਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚੋਂ ਅਤੇ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਹੁਣ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮਹੱਤਵ ਹੈ, ਸੰਬੰਧ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਗੁਰਦੇਵ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸੋਝੀ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ। ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹੋਏ ਸੋਝੀ ਪਾਇਸ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੋਝੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਚੇਤਨਾ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਲੈਣਾ, ਸਮਝ ਲੈਣਾ। ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਕੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਗਿਆਨ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਵਾਰਸ ਬਣ ਕੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰ ਪ੍ਰਤੀ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਮਾਣ ਤਾਣ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਮੇਰੇ ਕੀ ਕਰਤੱਵ, ਮੇਰੇ ਕੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਸਦਾ ਲੋੜ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਵੀ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਨਵਾਂਪਨ ਵੀ ਆਏਗਾ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸਾਵਾਂਪਨ ਵੀ ਆਏਗਾ,
साढ़े अंदर फर्जा पूरिया करने के लिए एक जज्बा उत्साह भी पैदा होएगा। तो जे कदर असी गुरबाणी केवल बारी दृष्टि तो देख के केवल असी अपनी जाति जिंदगी दियाँ रोज़मर्रा दियाँ लोड़ां तक अपने आप में सीमित करके रख लिया तो असी परिवारक जिंदगी तो जूझ सकांगे, असी अपनी कारोबारी जिंदगी तो जूझ सकांगे, पर वो जिहड़ा जीवन एक सिख ने जीना है जिसनों असी कौमी जीवन कहिंदे हाँ, जिसनों असी पंथक जीवन कहिंदे हाँ, वो जीवन जीवन का जिहड़ा माण है वो साढ़े कोल नहीं आ सकेगा। असी इतिहास दे चात मार के देखते हाँ तो सानू वो प्यारे गुरु के दुलारे सिख मिलते ने जिन्हां दे अंदर अपने गुरु तो वारने जाना, बुलहारने जाना, कुरबान चले जाना, गुरु दी आन ते शान दे लई जूझ जाना, वो जिहड़ा पक्ष है वो साढ़े च जन्म लवे। ये साड़ी एक तीव्र इच्छा है, ये साड़ी वर्तमान समय की ये लोड़ है। जदों ये चैनल दे वीरां ने भाई राम सिंह जी ते उन्हां दे साथियां ने इन्हां सवालां दी चोण कीती है तो यह सवाल साढ़े लिए विचार लिए अगे रखा है। तो मनसा बड़ी स्पष्ट है कि संसार दे 172 देशों के अंदर लगभग आबाद गुरु का जिहड़ा सिख है, गुरु का जो खालसा है, वो वर्तमान समय गुरुद्वारा प्रबंधन अगे रखदे होया जिहड़े सेवा संभाल दे वड्डे पक्ष ने उन्हां ते अपने ध्यान नूं केंद्रित करन दे लई अपने अंदर योग्यता पैदा कर। हुण सेवा तैयारी है, सेवा वो जुगत है जिदे अंदर असी किवें कर गुजरना है, जो उस कर गुजरन दे लई साडी जिहड़ी अपनी मानसिक अवस्था है वो कितना दी चाहीदी है। ये सेवा दे नाल जुड़िया होया पक्ष, आप गवाए सेवा करे तां किश पाए मान, गुरदेव कहिंदे ने आपां गवा के सेवा करनी चाहिए। जां बाणी च भी वचन आउंदे सो सेवक हर आखीए जो हर राखे उर तार, उसे नूं सेवक कहिंदे जिहने परमात्मा नूं अपने हिरदे दे अंदर धारण कीता होए। इत्थे गल्लां वाला केवल दूजे दीआं कमियां कढ़न वाला जां टिप्पणियां करन वाला व्यक्ति उहनूं सेवक दा जो लकब है, सेवक दा जो माण है, सेवक दा जो प्रमाण है, वो उहनूं प्राप्त नहीं होएगा। इस लई असीं सेवा नूं लै के संभाल नूं लै के सेवा वो किरिया जिहड़ी गुरु दे समर्पण हो के सिखी जांदी है कि असीं जिंदगी नूं किस तल ते जा के जूणा है, मेरा परिवार प्रति, मेरा समाज प्रति, मेरा संसार प्रति की कर्तव्य है, ये सारा कुछ सेवा दे इस वड्डे घेरे विच आ जाता है। तो जो असीं संभाल दी गल करते हाँ तो संभाल का मतलब यह है कि मेरे अंदर अपने कौम दे प्रति, कौम दे अस्थाना दे प्रति मेरे अंदर केड़ी केड़ी जिम्मेवारी बनती है, कि मैं केवल एक नाम तरीक सिख जग्यासु दे तौर ते विचर के जिंदगी नूं गुजारना है, जां मैं अगे आके अपने फर्ज की पहचान करके जिम्मेवारियां नूं मोढ़े ते चुकना है। बाबा कबीर जी दे एक वचन बहुत महत्वपूर्ण है, वो जो समाज दे कुछ गैर जिम्मेवार व्यक्ति जड़े ने उन्हां दी अवस्था नूं ते जिम्मेवार व्यक्तियां दी अवस्था नूं दोवां नूं निखेड़ के इको श्लोक दे अंदर वो बयान कर देंदे हन। कबीर जिन्हों कश जाने ओ नहीं तिन सुख नींद बिहाए, हमू जो बूझा बूझना पूरी परी बलाए। जिहड़े गैर जिम्मेवार ने, जिहड़े अवेसले ने, उन्हां दी जिंदगी दुनिया भी पदार्थ खांदे आ, पींदे आ, हंडाउंदे आ, निकल जांदी, उन्हां दे उत्ते सिर्फ कोई मन ते भार नहीं है कि मेरी कौम नाल की हो रहे, मेरे कौम दा प्रबंध किवें दा चल रहे। पर जिन्हां दे अंदर चेतना पैदा हो जाती है उन्हां दे वास्ते वो बेकरारी अंदर आ जाती है, उन्हां दे अंदर एक पीड़ा पैदा हुंदी है कि मैं अपनी कौम दा आया पक्ष है इन इस तरह ढेंदी कला विच नहीं देख सकता।
मैं अपनी कौम के इस पक्ष नूं अगे लैके जाण दे लई मेरे अपने कुछ फर्ज बनते ने जिन्हां दी मैं पूर्ति लई अगे अपने आप नूं लामबंद करना है। वो फिर गुरु शब्द की चेतना नाल गुरु शब्द की अगवाई दे विच वो खुद ब खुद लामबंद करदा है ते लामबंद करके अगे आके वो बिना सज्जे खब्बे झाके दे कोई मेरा साथ दे रहा कि नहीं दे रहा, मेरे नाल कोई चल रहा कि नहीं चल रहा, कि इन्हों मैनु कामयाबी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, वो इन्हों सारे पक्षों नूं पासे रख के केवल इन्ना सोचते कि मेरा कर्तव्य की, मेरा फर्ज की। सो असी अज जो प्रबंध दे गल करांगे, अज जिम्मेवारी की गल करांगे, संभाल की गल करांगे, तो इस संभाल दे लई गुरु नानक सच्चे पातशाह तो लेके दसवें पातशाह जी तक साढ़े गुरु साहबान ने सानू हर पल साड़ी तैयारी करवाई। इतिहास साढ़े को समीरी की चर्चा करता है कि जड़े तैयार हो गए उन्होंने अवस्था कितना की बन गई, वो जिम्मेवारियां दे लई किवें छाला मारते मारते अगे आते हैं, किवें अगे आ के अपने कर्तव्य की पूर्ति दे लई वो जूझते ने, किवें कर्तव्य की पूर्ति नूं पहचानते ने, किवें कर्तव्य की पूर्ति दे लई वो समाज के अंदर चेतना पैदा करन दे लई वाहोदाही भज पैंदी। अज ये गुरद्वारा संस्था जिहड़ी साड़ी है जिहड़ी बहुत महत्वपूर्ण साड़ी संस्था है, ये गुरु की दात है, गुरु की बख्शिश विच सानूं मिली है। अज ये संस्था नूं असीं केवल अपने कितें छूटेपन कर विच वेखण दा जतन नहीं करना, इस नूं कौमी संस्था के तौर पर जानण की जरूरत है। जे असीं कौमी तौर पर जाणांगे तो साढ़े फर्ज वड्डे हो जाएंगे, तो जे असीं कौमी तौर पर नहीं जाणांगे फिर सानूं साढ़े फर्जा के प्रति ना तो चेतना मिलेगी, ना अगे वध के जिम्मेवारियां कबूलन का उत्साह मिलेगा, तो ना ही भागां वाले होरना दे अंदर इस तरह पैदा करन वाली सोच जिहड़ी है साढ़े अंदर जन्म लवेगी। इसलिए जदों इस साढ़े वीरां ने इस सवाल अपने अगे रखिया है तो अज आओ आप रल के इस पक्ष से अपने अंदर स्वय अंदर झात मारीए कि मैं कित्थे खलोता, मेरे अंदर सेवा का किन्ना कु मादा है, मैं सेवा दे जज्बे नूं सेवा दे सिद्धांत नूं सेवा दे संकल्प नूं मैं किहड़े दृष्टिकोण तो अपना रहा। केवल सेवा मेरे थोड़े चिर दे वास्ते मानसिक संतुष्टि है, जां सेवा मेरे वास्ते गुरु अगे समर्पित हुंदियां होइयां जिम्मेवारियां नूं कबूलन दे लई तुरन वाला वो रस्ता है जिद उत्ते अगे चल के मैं अपने आप नूं अपने गुरु तो निशावर करना। अरदास दा साडा महत्वपूर्ण पैरा है, प्रथमें सरबत खालसा जी की अरदास है, सरबत खालसा जी को वाहिगुरु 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 चित आवे, चित आवन का सदका सर्व सुख होवै, जहाँ जहाँ खालसा जी साहब तहाँ तहाँ रश्या रियायत। हुण एक कौमी चेतना है, ये कौमी चेतना हर सिख दे अंदर साढ़े गुरु खालसा पंथ ने बाणी चो लभ के जो सिद्धांतक पक्षां नूं खोज के जगाउण दा जतन कीता है। अज जदों सेवा दे संकल्प नूं लै के अपने अंदर तैयारी करांगे तो सेवा दा गुरद्वारे प्रति जो साडा संबंध है वो बहुत जिम्मेवारी वाला बन जांदा है, क्योंकि गुरद्वारा साढ़े लिए एक वो कौमी स्थान है जिहड़ा कौमी स्थान साड़ी कौम की आन है, साड़ी कौम की शान है, साड़ी कौम की विचारधारा का वो महान केंद्र है जिथों असी अपने लिए अपने पूरे कौम के लिए बाणी ज्ञान विचों को लभना है, उत्थे सारे संसार नूं असी वंडना भी। इस करके गुरद्वारा प्रबंध जिन्ना महत्वपूर्ण पक्ष तो निजमां विच पक्का, जीवन आचार किरदार विच पक्का, साढ़े जीवन व्यवहार का एक नेक पक्ष का प्रदर्शन करेगा, उन्ना ही असी संसार ते समाज दे विच बेहतर प्रभाव दे सकां। इसलिए साडा ध्यान अज इस पक्ष ते केंद्र होना माण वाली गल है। इस विचार नूं करन दे लई इह जज्बा पैदा होना असी मन के चलते हैं कि फकर करन वाली गल है
कि आओ आप संसार दे विच बैठे हुए अपनी भूमिका पहचानी, मेरा सेवा दे प्रति गुरद्वारा प्रबंध ले मेरा की फर्ज है। हुण इह फर्ज केवल साडा वड्डी उम्र दे लोकां तक नहीं है, ये फर्ज सिख नौजवानां दे विच भी रहना चाहिए, ये सिख इस्त्री समाज जिहड़ा साडा है उहदे विच भी बराबर पैदा होना चाहिए। असीं देखदे हां कि साडा अज इस पक्ष दे उत्ते आ के खड़ोत है, नौजवानां नूं असीं जिन्ना समय सिर जिम्मेवार बनाउणा हुंदा है उहदे प्रति असीं अपने आप नूं वक्त सिर जिम्मेवारियां निभाउण दे लामबंद नहीं करते। सिख इस्त्री समाज के अंदर जिहड़ा इस गुरद्वारा साहब की मुबारक संस्था के प्रति अपनी फर्जा की अदायगी लई तैयारी की जरूरत है उन्हों असी बिल्कुल अवेसला करके रखिया होया, जिहदा नतीजा ये है कि अज की तरीक के अंदर सेवा का पक्ष संभाल का पक्ष केवल लफजां दे विच अखरां दे विच तो साढ़े कोल मौजूद है, पर उहदा अमली पक्ष जिहड़ा जिस तरह का कौम नूं दिखाई देना चाहिए उहदे लई सानूं नवें सिरे तों व्योंतना पएगा, नवें सिरे तों इहनूं उसारना पएगा, नवें सिरे तों इहदी घाट घड़नी पएगी। इहदे उत्ते सानूं लम्मे विचार चर्चा की जरूरत पै, ये केवल एक जग मनुख वालों दिते विचारां नाल मुकम्मल नहीं हो जाएगा, इहदे लई सानूं संसार पद्धर दे उत्ते दुनिया दे पद्धर दे उत्ते अपनी कौम दे विच्चों एक आवाज़ बुलंद करन दे लई माहौल सिरजन की जरूरत है। उस माहौल दे विच्चों जिथे साडा गुरद्वारा प्रबंध की महत्ता का पक्ष सामने आएगा उहदे नाल नाल सेवा संभाल का पक्ष भी जिहड़ा है वह हर एक दे अंदर भावना का हिस्सा बनेगा। वह मैं दूजे ते अज टिप्पणी करके आप गैर जिम्मेवार बन के पासे निकल जाता है, मेरी कतार विच मेरी कौम का वड्डा हिस्सा खलोता दिखाई देना, पर अगे आके सेवा करन दे जज्बे नाल सेवा करन दे लई पहरेदारी करन दे लई अपने आप नूं कुरबानी दी सतह तक जाके पेश करना, ये जिहड़ा साडा संकल्प इतिहास विच सानूं मिलदा है वो अज दोबारा मेरी सोच विच आवे, मेरे परिवार की सोच विच आवे, मेरे आले दुआले की सोच विच आवे। तो जदों तक ये पक्ष मेरे अंदर पैदा नहीं होएगा उदों तक मेरी गैर जिम्मेवारी मेरी कौम का नुकसान करेगी। इसलिए जदों इत्थे सवाल के अंदर गुरद्वारा प्रबंध नूं लैके सेवा ते संभाल दी गल जिहड़ी है ये साडी चर्चा का हिस्सा है, तो इहदे लई सानूं बहुत सुविधता की जरूरत है, बहुत वड्डे समर्पण की जरूरत है, अपनी जिम्मेवारियों नूं अपने ते आयद करन की जरूरत है, अज खुद नूं पेश करन की जरूरत है। सिख कौम दे एक बहुत महान सज्जन कवि निहाल सिंह जी हुए ने, उन्होंने सिख दी जिहड़ी गुरु दी सोच नाल प्रणाई हुई सोच है उहदा उल्लेख करदे आ कि जिहड़ा सिख है स्वार्थ तो बगैर गुरद्वारिआं दा चौंकीदार, स्वार्थ तो बगैर गुरद्वारिआं दा चौंकीदार धर्म अते युद्ध नूं चढ़े मुख लाली है। उहदे अंदर इह धर्म दी असूलां दी पालना दे लई कौमी मान सन्मान की जदोजहद दे लई उहदे चेहरे उत्ते नूर चढ़दा है, उहदे चेहरे ते सुरूर आउंदा है, उहदे चेहरे दे उत्ते एक माण दे चिन्ह दिखाई देंदे ने जिन्हां नूं माणदिआं होइआं उह सेवा लई तत्परता लई खुद बखुद नूं पेश करदा है। इस लई खुद ही जदों तक मैं अपने नूं पेश नहीं करांगा, जदों वी साडे अंदर भाई बचित्र सिंह जी वर्गे उह समर्पण वाली सुची भावना नहीं आएगी, मेरे भावें सामने खतरे भी पए ने तां वी उह गुरु दे बचन दे उत्तों उस समय दे प्रबंध लई अपने आप नूं निशावर करन दे लई भाई बचित्र सिंह जी गुरु जी दे सन्मुख अपने आप रखदे ने। ते आपां इक अगला पक्ष इह है
भाई साहब जी का वो रहमत ले गुरु अगे दुआ करते हैं। गुरु जी का महत्वपूर्ण पक्ष यह है कि भाई बचित्र सिंह के शब्दों बड़ी गंभीरता लेंदे ने ते उन्होंने इस मंजिल ते जाने दे लई उन्हां दी तैयारी करवाउंदे ने। ते भाई बचित्र सिंह आपां इतिहास सारे जानते हाँ किवें जूझ जांदे, अज भी तो ही जरूरत है, जूझन तो पावे नहीं हुंदा कि मैं बाहर जाके गोली खा के अपने आप नूं मुका लैणा। जूझन का मतलब यह है कि अपने अंदर कौमी जिम्मेवारियों का एहसास लेके निरस्वार्थ हो के समर्पित हो के मैं अपनी कौम के प्रति दिने भी काम करा रात भी काम करा। इसलिए गुरद्वारा प्रबंध साढ़ा इतों ही उसरना है, इतों ही निकलना है, इतों ही भाई लक्ष्मण सिंह जी धारोवाली, इतों ही जहेदर करतार सिंह झब्बर, इतों ही उस समय के कौमी परवानिया वर्गे परवाने अज मुड़ साढ़े सिख संगत दे विचों सामने आने चाहिए जिहड़े अगे लगन। इसलिए नहीं कि मेरी होंद बननी है, जिहड़े अगे लगन कि मैं सेवा करनी है। उन्हां दा जज्बा उन्हां दा उत्साह इन्ना क माण मत्ता होवे कि उन्हां दे बच्चे उन्हां ते माण करन, उन्हां दा आला दुआला उन्हां ते माण करे, उन्हां दे जिन्ने भी चुगिरदे विच पए हुए समाज दे अपने ते बगाने ने सारे उन्हां दी भावना दे अगे अपने अगे आपनू रख सकन। इहदे लई उन्हां अंदर अंदर तैयारी किन्नी करवानी है, गुरु की बाणी ने, गुरु जी के शब्द ने, शब्द विचों सिख पैदा होंदा है। तो जो शब्द च पैदा होया सिख है वह शब्द के अदब लई शब्द के सत्कार के लिए अपने आप नूं घोली कमाई करता है। उहदे अंदर कोई झिझक नहीं है, उहदे अंदर कोई रुकावट नहीं है, उहदे अंदर कोई उदासी जां निराशा नहीं है। उहते हर समय बिना स्वार्थ तो कौमी काजां दे लई दिने भी भजदा है रात भी भजदा है। सो साडी ये तैयारी अज नूं सवारेगी कल नूं भी सवारेगी, क्योंकि महसूस यह किया जा रहा है कि साडा गुरद्वारा प्रबंध अज दी तरीक अंदर मुड़ अपने ते ध्यान साडा कौमी तौर पर केंद्रित करन दे लई सानूं मजबूर कर रहा। जिहड़ा एक सदी पहला जिस खेत्र विच आपां पैर कौम ने पैर धरिया सी, अज एक सदी बीत जाण दे बाद अज कौम ने फिर अपने इस प्रबंध नूं ओखणा है, प्रचोलना है कि इहदे च बेहतर है कि समें दे लिहाज नाल कमजोरियां आ गईआं हन, किवें इहनूं बेहतर रूप विच होर अगे पेश कीता जा सकदा है ता कि वर्तमान ते भविख साडा इहदे मुताबक गुणां दे मुताबक सेवा करदिआं होइआं साडी कौम दी झोली किसी महान विचारधारा नाल एकता नाल एक जुगटा नाल पर सके। सो असी गुरद्वारा प्रबंध नूं इस लहजे विच लै के सेवा ते संभाल नूं अपनी जिम्मेवारियां दे पक्ष तो लै के आओ अपने उत्ते आयद करिए, इन्हां संभालिए ते जिन्नियां भी सानूं अपने आप सजे खब्बे कमजोरियां अपनी अख नाल दिखाई देंदियां ने, गुरु शब्द की रोशनी राही दिखाई देंदियां ने, उन्हां दा समाधान करन दे लई गुरद्वारा प्रबंध की उसारी लई ते अपने उत्ते सेवा ते प्रबंध की संभाल दे लई अपने अंदर योग्यता पैदा करिए, निडरता पैदा करिए, निर्वैरता पैदा करिए, सारे नाल सहचार जिहड़ा है वो साढ़े च पैदा हो। सो इन्हें शब्दों नाल इस प्रबंध दे लई तैयारी लई दास ये जोदड़ियां करता होया पुला लिखेमा चाहता है। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। यह सन तख्त श्री दमदमा साहब जी के सबका जथेदार ज्ञानी केवल सिंह जी, जिन्होंने सेवा अते संभाल दे विषय बारे जानकारी भरपूर विचार सांझे किए हैं। अगले हफ्ते इन्हों तो जाणांगे पुछांगे सवाल कि प्रबंधकी सिस्टम वालों किस तरह का पैंदा है प्रैसर रागी ढाडी ग्रंथी ते प्रचारकां ते, जिस करके जे वह गुरमत की गल खुल के करते हैं तो उन्होंने क्यों झलनिया पैंदियां हन दुश्वारियां। देखना ना भुलना जी, जे तुसी हाल तक साडा गुरग्यान टीवी सबसक्राइब नहीं किया तां हुणे ही हेठां सबसक्राइब का बटन दबा के देवो जी, ताकि हर नवी वीडियो का नोटिफिकेशन त
तुहानू मिल जाया करे। अगले हफ्ते ज्ञानी केवल सिंह जी दे कीमती विचारां समेत हाजिर होवांगी। तद तक लई वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।